हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको लकी बैम्बू प्लांट के बारे में कुछ छोटी छोटी जानकारियाँ दूंगी। इस प्लांट को लोग काफ़ी पसंद करते हैं। लकी बैम्बू प्लांट आपको किसी भी शॉप में, नर्सरी में आसानी से मिल जाता है। इस प्लांट को लोग खासकर अपने ड्राइंग रूम या ऑफिस में रखना पसंद करते हैं। ये प्लांट पानी और मिट्टी में दोनों में अच्छी तरह से ग्रो कर जाता है, लेकिन ये प्लांट पानी में लगा हुआ ज़्यादा सुंदर दिखता है। मैंने इसके इस पॉट पे थोड़ा बहुत पेबल्स डाले हुए हैं। आप पेबल की जगह मैजिक बॉल भी डाल सकते हैं। ये प्लांट इंडोर काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है। आप इसे इंडोर रख सकते हैं और ये बाहर सेमी शेड में भी अच्छे से चलता है। मेरे इस प्लांट की हाइट काफ़ी अच्छी हो चुकी है। लगभग 2 साल से ये पेड़ मेरे पास है। हर हफ्ते या 10 दिन में आप इसका पानी चेंज करते रहें और ये प्लांट आपका सालों साल चलते रहेगा। इस प्लांट को कटिंग से आसानी से ग्रो किया जा सकता है। जैसे आप देख रहे हैं, ये मेरा दूसरे वाले पॉट पे लगा हुआ है। ये मैंने इसी की कटिंग से इसे ग्रो किया हुआ है। लगभग 3 महीने पहले मैंने इसी प्लांट से इसकी कटिंग लेके इसे लगाया हुआ था, जो अब अच्छी तरह से ग्रो करने लगा है। आप देख सकते हैं इसकी रूट काफ़ी अच्छी बन गई है। लकी बैम्बू प्लांट को आप जब भी लगाएं तो बस एक बात का हमें ध्यान रखना होता है कि हम इसका पानी 10 से 12 दिन में बदलें। एक बात का आप ध्यान रखिए, आप इसके पानी में कोई भी फर्टिलाइजर नहीं डालें। कुछ लोग इसके पानी में फर्टिलाइजर डालते हैं, जिससे उसकी रूट्स बाद में गलने लगती हैं और आपका पेड़ ख़राब हो सकता है। अगर आपको इस प्लांट की ग्रोथ अच्छी चाहिए, आप देख सकते हैं मेरा ये प्लांट की हाइट बहुत अच्छी हो चुकी है। मैं तो सिर्फ इसमें हर दूसरे दिन पानी से स्प्रे कर देती हूँ। आप भी इसमें पानी से स्प्रे कर सकते हैं। अगर आप फर्टिलाइजर इसमें डालना चाहते हैं, तो आप एनपीके या 4-5 दाने यूरिया के आप इसमें पानी में नहीं, बस स्प्रे करके इस पर डाल सकते हैं। आप किसी स्प्रे बोतल में उन्हें डाल दीजिए और उससे इनकी पत्तियों पर सिर्फ स्प्रे करिए। बस आप फर्टिलाइजर को नीचे पानी में ना डालें, सिर्फ स्प्रे करें। लकी बैम्बू प्लांट के बारे में ये छोटी मोटी जानकारियाँ आपको कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।